नमस्कार मु आद्यांश मामा चैनल को आपण मानक बहुत बहुत स्वागत करुच्ची। आज गोटे फ्रेश एपिसोड को पुणी थे स्वागत करुच्ची। आज छुआ मान गोटे टॉपिक रही जोटा कि भाविली आपण मान सहित शेयर करी कहीं रिसेंटली मो पो सहित से फीवर आसी तो कौन कले फीवरटा भल हो पार आटा कौन खाइब कौन नहीं से कथा आपण मान सहित कौन खाइले छुआ डाइजेस्ट हो पारे आराम से कौन ताको भल लगे ज्वर टाइम खावाई से विषय आप कथा हाँ कि पूर्व आप चैनल को सब्सक्राइब करने पड़ो साइड जो बेल आइकन अच्छी ऑन करने को पड़ो वीडियो को स्किप न कर संपूर्ण देखा पड़ो वीडियोटा यदि भल लगे गोटे थंबनेल देवा पड़ो माने गोटे लाइक देवा पड़ो आ शेयर करने को बुलानी आपन घर यदि छोट छुआ अच्छा आपन सहित यहाँ एक्सपेरिमेंट करूँ एक्सपेरिमेंट कलापर आप शेयर करुच्ची आप रिलेटिव्स अच्छा कजन अच्छा सहित आप शेयर करूँ एवं चलते स्टार्ट करवा वीडियो टी मैंने देखी थे जो छुआ को ठंडा हुए काश हुए कि ज्वर हुए एमती जेकोसी भी डिजीज हुए छुआ मान देहरे से देखते चिड़चिड़ा हो जाए बारंबार कांदे इरिटेड हुए खावा किसी इच्छा करती जहाँ देखते कांदती केवल माँ पाखे ही रही इच्छा करती आप देखी थे छुआ मान घर भितर ये सब जिन सहित हुए खेल पसंद करती कि भी कर खाली कहते मत जन कहीं धरिकी बसु सेमती से आसे कौन जानी किंतु कौन जिनस कारण कि छुआ मैंने बोली नुहे जो गोटे बड़ लोक ज्वर हो झाड़ा हो कौन प्रकार देह खराब हो आम मानक इरिटेटिंग लगुच कि कम करने को इच्छा होनी कि खावाई इच्छा होनी बहुत विरक्त लगी जहाँ कहे छुआ मान सहित सेमती हुए आज आम से विषय कथा छुआ मान कोई मेडिसिन देवे आउ कौन कौन खावा को देवे टाइम जहाँकि जल्दी डाइजेस्ट हो पार ये चलते स्टार्ट कर जदि आप छुआ को ज्वर होती आपन छुआ को ज्वर होती आपड़ प्रथमे ठंडा हो कहि जब आप छुआ को ठंडा हो प्रथमे जेकोसी ऑयल लगाऊँ कि आपन को सहित मुझे शेयर करी जोटा जुआणी कला जीरा लवंग आउ सोरिष सॉरी सोरिष तेल आउ रसुण एगुड़ा पकईकी भल भाव में बॉयल करके गोटे स्टोर करनी गोटे कंटेनर में ठंडा काश स्टार्ट हो आपड़ रेगुलर देह पका लगातु मालिश करूँ मुंडे जदि भी नॉर्मल एमती डेली चली सेमती ठंडा सीजन चलती आप कान आउ नाकर दुई टोपा जमी नाक औषध पका जाए सेमती दुई ड्रप दी नाकर पका गाधेवा पूर्व कि गाधे सारापर देखिए आप बहुत बेनिफिट मिल कारण एगुड़ाक पानी अंश चली जाए भीतर को शिरा गाधेला बेले छुआर जब आप प्रथम गाधेवा पूर्व दुई टोपा सोरिष तेल नाकर पकाउछन्ति जदि आप मुंड सफा कर छुआ मुह धोई गाधुछन्ति ना करू तेल अंश साहाय्य बाहरी पड़े छींक आकार पानीटा आ भीतर को जाए नए जहाँकि छुआ ठंडा काशर मुक्ति मिलता है जदि भी ठंडा काश हो पादरे रेगुलार देहरे लगाऊँ न लगाऊँ कि रेगुलार दुई कान दुई नाकपुड़े आ पादरे हाथ में रेगुलार आप सोरिष तेल मालिश करूँ एमती भी नॉर्मल सोरिष तेल गरम करें कारण छोट छुआ स्किन बहुत सेंसिटिव होता है तेणु डायरेक्ट एमती सोरिष तेल लगे इरिटेशन फील होता है पोड़ी थाए से फुटेकी लगातु हाँ कह जब ज्वर हो छुआ को कि ठंडा हो मौसम चेंज है खरा आसला सीजन आपण मैंने जानते 2 मास 3 मास काल जो ठंडा पड़ा आप फैन पंखा आप घर बुलू न हठात जिते मुझे फिल कर शेयर कर हठात जो दिन आप पंखा लगे घरे गरम दिने निश्चित छुआ को ठंडा काश ज्वर निश्चित ही हम कारण से क्लाइमेट को अलग गोटे क्लाइमेट रे चेंज है छुआ हेटा सांगे सांगे एक्जिस्ट करि पारि न था निज देहरे रेजिस्टेंस करने बहुत टाइम लगी था एमती 4-5 दिन पर देहरे हेटा खाप खाई जाए यहाँ गरम सीजन चलती फैन लगी पुणी जो वर्षा सीजन आसी जाए पुणी से मौसम सहित से खाप खाइला किसी टाइम लगे आ से भी ज्वर पड़ता है आपड़ भी देखते वर्षा सीजन शीत सीजन स्टार्ट है मैंने सेमती सीजन चेंज अनुसार छुआ देह भी खराब होता है कारण किंतु आम से सतर्क रहा निहाती दरकार आपड़ यदि छुआ को ज्वर आसूसी कि ठंडा काश हो फुल कपड़ा ड्रेस गरम कपड़ा ड्रेस पिंधे रखु पवन में बाहर को बाहर करते जब जरूरी पड़ुची जाओ छुआ मैंने तो घर रहा पसंद ही करेंगे गोड़ हाथ फिटला आपड़ यदि चाहते कैप लगातु मंकी कैप लगातु कारण आपण मैंने देखिथे से हेड कैप लगे मैंने छुआ मैंने झिंकी बाहर करदे आप मंकी कैप लगातु गरम खाद्य सदाबले खाइबा दिंतु
आउ आपण देखिए मेडिसिन किसी यूज करा पड़ो आपण देखो गोटे मेडिसिन आपको कहूँ जोटा कि थंडा काश निहत तो सब डॉक्टर रिकमेंड करते यहाँ को मल्टीक्लोकास्ट जोटा कहते मल्टीक्लोकास्ट मेडिसिन जोटा कि खाली पेटर संध्या टाइम रे ही गोटे थर खिया जाए आ सहित आपण रेगुलर यहाँ हिमालयर सेप्टिलिन आपड़ देखु हिमालयर सेप्टिलिन जोटा कि आप रेगुलर दिंतु 2 ओली 2.5 ml खाली पेटर आपन थंडा जर सबुथुर मुक्ति मिल इम्यूनिटी पावर बूस्ट हम ये जर जदि आसूँ आपन को पारासेटामोल दिंतु टेम्परेचर देखिकी जदि 90 ऊपर अच्छी 100 ऊपर अच्छी पारासेटामोल दिंतु जदि 90 तलक अच्छी 90 80 अच्छी 95 अच्छी तो दरकार नहीं आदि देखिए छुआ खेलुची हसुची बुलुची ताहले आपन कौन प्रकार मेडिसिन यूज करवा दरकार नहीं केवल ठंडा ही दिंतु। आपन कहबी कौन खाइबा दरकार जर समय ठंडा समय ठंडा सर्दी बा जर समय छुआ को कौन भी खाद्य खाइबा को भल लगी न था तेणुक आपण मैंने तरल जो खाद्य जिते परिमाण दे पारे तरल खाद्य देवा द्वारा एनर्जी आसी थाए आउ जहाँ भी एक्स्ट्रा टॉक्सिन थाए ता सब बाहर जाई थाए आपण केबे भी तांको बाध्य करी फोर्स करी अधिक खाद्य दियंतु नहीं जहाँकि बांति हो पारे इंडाइजेशन फील हो पारे आपण तरल जातीय खाद्य जिनस दियंतु तांको फॉर्मूला मिल्क दियंतु गाय क्षीर बदल कहीं गाय क्षीर टे डाइजेस्ट करने बहुत टाइम लगी था कि फॉर्मूला मिल्क बहुत जल्दी डाइजेस्ट हो जाए आपण मैंने जिते तरल जिते जिनस कहली सेगुड़ा सबू दिंतु आपण रेगुलर सेप्टेलिन यूज करूँ कारण यहाँ एंटी इन्फेक्शन बैक्टेरिया सहित फाइट करने यहाँ इम्यूनिटी बूस्ट पाई आटा कौन भी हार्मफुल हो न थाए मो छुआ को मुझे कंटिन्यू दूसरी आपण मैंने दिंतु आ मत कमेंट करी कहतु आपंकर कम आसला कि नहीं आशा करुँची मोर छोटिया भिडियोटी आप बहुत हेल्पफुल हम जदि हेल्पफुल हो प्लीज मतलब गोटे लाइक कर दिंतु शेयर करूँ मो वीडियो लाइक दिंतु आउ मो चैनल सब्सक्राइब करने को भूलुनी आज ये पुणी देखा नेक्स्ट गोटे फ्रेश एपिसोड्रे से पर्यंत आपण स्किप करेंगे वीडियो को संपूर्ण देखिए आपण छुआंपाई हो आपण मान बहुत हेल्पफुल हम जहाँकि गोटे घर माँ मैंने अच्छा मैंने जानीपर सबू क्षेत्र में डॉक्टर मान पाक जाऊे किंतु किसी आम होम रेमेडी करवा जहाँफल कि छुआ मैंने जल्दी सुस्थ हो पारे आप मेडिकल जातु छुआ मान सहित इग्नोर करंतुनी किंतु ता सहित किसी घर होम रेमेडी करूँ देखिए ठीक है आपड़ खाद्य जहाँ भी खाद्य दौरान जब ठंडा होती गाय घी आड करूँ से खाद्य ठंडा बहुत जल्दी कटिज महू देले छुआ को झड़ी जाते कहते किंतु से टाइम अल्प किसी महू जब छटेबे गलार जो काश होता है सेटा टिके ओदाड़िया हो जाए एत काश एत परिमाण हो न थाए एमती ही आपण छुआ को ट्रिटमेंट करूँ मान इम्यूनिटी बूस्ट आपको ड्राई फ्रूट दिंतु आलमंड दिंतु जमी छतुआरे आलमंड पकईपर डायरेक्ट तो छुआ मैंने मन छुआ मैंने खाईपारे राति सारा गोटे आलमंड को भिजे सका घोरिकी तार रस जो बाहर पेस्टा सेटा को दिंतु नचेत छतुआरे ड्राई फ्राए करके ग्राइंड करके पकई दिंतु जमी रेगुलर छतुआ देला बेले से गोटे बुस्टिंग पावर मिल जाए तो डायरेक्ट चोबेकी खाइबे एमती भाव में आपण छुआ को दिंतु जदि अत्यधिक मात्रा ठंडा रोचे छुआ को रेगुलर शीत दिने आप जो आसूची खजूरी जोड़ा कहुच्छी खजूरी को राति सारा भिजे दिंतु आ सकाळु से पानी की बॉयल कर दिंतु से लाल लाल मीठा पानी बाहर से छुआ मैंने आराम से खाईदेवे ता रसटा को दिंतु कारण छुआ मैंने डायरेक्ट एमती चोबेकी खाईपारे खजूर की जेहेतु छोट छुआ आपने सेमती देपारे ता सहित ये हिमालयर यहाँ देखई दूची ये हिमालय सेप्टेलिनटा यहाँ बेसी पैसा ना 160 पड़ुची आपड़ा आराम से 2.5 ml रेगुलर खाली पेट दे पारे ता सेटा जदि ठंडा जोर से आसला डॉक्टर रेमेडी करसंदी मल्टीक्लोकास्ट सेटा मध्ये आपण दे परिबे देखंतु एटा बहुत पुराना पुराना हिमालयटा एटा एंटी इन्फेक्शन थेरापी जोटा कि सबु प्रकार जिनस एथिरे मिसिजी आपण मन कहि देउची कोन कोन कंटेंट तार अछि कंटेंट गुडुची मंजिष्ठा त्रिकुटु पुष्कर आमला बहुत बहुत प्रकार इंग्रेडिएंट मिसिची महू मध्ये मिसिची ग्लिसरीन मिसिची
बहुत प्रकार जिनस मिसी जहाँकि इनफेक्शन छुआ सहित छुआ मैंने फाइट करेंगे इनफेक्शन को। आजिकल तो आपण मैंने देखिपे केमी इनफेक्शन होमी स्वाइन फ्लू होता बहुत प्रकार इनफेक्शन होची जो छुआ मान दूरिया रखापी ये सब थेरापी आपणातु देखिए आपर निश्चित कम आसो। एथर वीडियो टी एंड करुच्ची आपण कम आसला कि न आसला प्लीज कमेंट करके जनइबे। आ को मैंने कौन नुआ थेरापी भी जानते सेगुड़ा भी कहे आपण छुआ सहित थंडा हेले काशा कौन कौन होम रेमेडी करते सहीटा कहे महू तुलसी पत्र बहुत भी बेटर सहीटा भी आप देपारे रेगुलर नुहे कि केबे थंडा बहुत जोर हो महू तुलसी पत्र दिंतु सी भी भल रहा आपण।